ये जो नंदी महाराज हैं बहुत ही नटखट हैं, इसलिए हमने इनका नाम दाराजी रखा है। पैर में लोहे का तार फंसने के कारण पैर में बहुत बड़ा घाव हो गया था और घाव में कीड़े पड़ गए थे। जब हमारी नज़र दारा पर पड़ी तो हमने तुरंत डॉक्टरों की टीम को बुलाया, परंतु नंदी महाराज हैं, क्या मजाल उनके पास कोई आ जाए। डॉक्टरों की टीम ने दाराजी को बेहोशी का इंजेक्शन दे दिया। दाराजी 2 मिनट में ही बेहोश हो गए। बेहोशी के बाद दाराजी के पैर में जो लोहे का तार धंसा था निकाला गया, कीड़े निकाले गए और घाव में दवाई भरकर वो दाराजी को इंजेक्शन लगाकर डॉक्टरों की टीम ने अपना काम पूरा किया। अगर आपको हमारा काम व हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, इससे हमें आपसे प्रेरणा मिलेगी। धन्यवाद। जय नंदी महाराज।